ଭାରତୀୟ ସଶସ୍ତ୍ର ବଳର ଏକ ସୁଗଠିତ ଅଙ୍ଗ ଭାରତୀୟ ନୌସେନା, ଯାହାର ଏକମାତ୍ର ମିଶନ ଦେଶର ସୁରକ୍ଷା। ଭାରତୀୟ ସ୍ଥଳସେନା ଏବଂ ବାୟୁସେନା ସହ ମିଶି ଦେଶର ସୁରକ୍ଷାକୁ ଅତୁଟ ରଖିଥାଏ। ପୂର୍ବ, ପଶ୍ଚିମ ଏବଂ ଦକ୍ଷିଣ ନାଭାଲ କମାଣ୍ଡରେ ବିଭକ୍ତ ଭାରତୀୟ ନୌସେନା ଅତୀତରେ ଅନେକ ନିର୍ଣ୍ଣାୟକ ଯୁଦ୍ଧରେ ଭାରତୀୟ ନୌସେନା ନିଜର ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭୂମିକା ନିର୍ବାହ କରିଛି। ଶତ୍ରୁପକ୍ଷର ଆକ୍ରମଣକୁ ପ୍ରତିହତ କରି ସୀମା ସୁରକ୍ଷାର ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଦେଇଥାଏ ଆମ ନୌବାହିନୀ। କେବଳ ଯୁଦ୍ଧ କାହିଁକି, ପ୍ରାକୃତିକ ବିପର୍ଯ୍ୟୟ ଏବଂ ମାନବୀୟ ସହାୟତା ପ୍ରଦାନ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଆମ ନୌସେନାର ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭୂମିକା ରହିଛି। ଆଧୁନିକ ରଣକୌଶଳରେ ସୁସଜ୍ଜିତ ଭାରତୀୟ ନୌସେନାରେ ସାମିଲ ହୋଇଛି ଅତ୍ୟାଧୁନିକ ବାଲିଷ୍ଟିକ୍ ମିସାଇଲ୍ ବୁଡ଼ାଜାହାଜ, ଫ୍ଲିଟ୍ ଟ୍ୟାଙ୍କର୍ସ, ସର୍ଭେ ଓ ରିସର୍ଚ୍ଚ ସିପ୍ସ, ଏୟାରକ୍ରାଫ୍ଟ କରିୟର ସମେତ ବିଧ୍ୱଂସକାରୀ ଜାହାଜ ଆଇଏନ୍ଏସ୍ ବିକ୍ରାନ୍ତ ଏବଂ ଆଇଏନ୍ଏସ୍ ବିକ୍ରମାଦିତ୍ୟ ଭଳି ଆହୁରି ଅନେକ ଶତ୍ରୁନାଶକ ଯୁଦ୍ଧ ଜାହାଜ। କମ୍ବାଟ୍ ଡାଇଭିଂ, ଆତଙ୍କବାଦ ନିରୋଧୀ ତଥା ଅସାଧାରଣ ଯୁଦ୍ଧରେ ଉଚ୍ଚ ପ୍ରଶିକ୍ଷିତ ଏମାନେ ନୂଆ ଆହ୍ୱାନ, ଲକ୍ଷ୍ୟ ଏବଂ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ସହିତ ଆଗକୁ ବଢ଼ୁଛି ନୂଆ ଭାରତର ଏହି ସମୁଦ୍ର ପ୍ରହରୀ। ନିଜର ଅସାଧାରଣ ଶକ୍ତି ଓ ଅବିଶ୍ୱସନୀୟ ଦକ୍ଷତାକୁ ପାଥେୟ କରି ଦେଶ ସୁରକ୍ଷାରେ ଅହରହ କାର୍ଯ୍ୟରତ ଭାରତୀୟ ନୌସେନା। ଜୟ ହିନ୍ଦ। ଭାରତୀୟ ନୌସେନା ଅତଳ ତଳ ଜଳର ଅଜଣା ଭୟକୁ ଏମାନଙ୍କ ଖାତିର ନାହିଁ, କିଛି ବି ହରାଇବାର ଅବଶୋଷ ନାହିଁ। ପ୍ରତି ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଜାତି ମାତୃକା ଦେଶ ପାଇଁ ଜୀବନ ଦେବା ପାଇଁ ଏମାନେ ପ୍ରସ୍ତୁତ। ସତରେ ଭାରତୀୟ ନୌସେନା ଏମାନଙ୍କର ଲକ୍ଷ୍ୟ, ମନ, ପ୍ରାଣ, ଧର୍ମ ସବୁକିଛି ଦେଶ ମାତୃକାର ସେବା କରିବା। ନୌସେନାର ଯବାନ, କର୍ମବୀର, ସୀମାରକ୍ଷକ ଆମ ସିନ୍ଧୁବୀର। ସ୍ୱାଧୀନତା ଦିବସ ଉପଲକ୍ଷେ ଆମର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଉପସ୍ଥାପନା ସିନ୍ଧୁବୀରକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୁଁ ମନୋରଞ୍ଜନ। ଖୋର୍ଦ୍ଧା ଜିଲ୍ଲାସ୍ଥିତ ଚିଲିକା ହ୍ରଦ ସଂଲଗ୍ନ ଏହି ପ୍ରାକୃତିକ ପରିବେଶରେ ଭାରତୀୟ ନୌସେନାର ଅନ୍ୟତମ ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ କେନ୍ଦ୍ର ଇଣ୍ଡିଆଲ ନାଭାଲ ସିପ୍ ବା ଆଇଏନ୍ଏସ୍ ଚିଲିକା। ଦେଶ ସେବାକୁ ଜୀବନର ବ୍ରତ ଭାବେ ଗ୍ରହଣ କରିଥିବା ଆମ ସିନ୍ଧୁ ବୀରମାନେ ଏହିଠାରେ ହିଁ ନେଇଥାନ୍ତି ବ୍ୟାପକ ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ। ସେଇଥିପାଇଁ ତ ସକାଳୁ ରାତି ଯାଏ ବିଭିନ୍ନ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ, ଯେମିତିକି ନାଭାଲ ଅପରେସନ, ନାଭିଗେସନ, କମ୍ୟୁନିକେସନ, ଅସ୍ତ୍ରଶସ୍ତ୍ର, ଡ୍ୟାମେଜ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ଏବଂ ବିପଦରୁ ରକ୍ଷା ପାଇବାର ଅନେକ କଳା ଓ କୌଶଳ ଏହି ଯବାନଙ୍କୁ ଶିଖିବାକୁ ପଡ଼େ। ଆଇଏନ୍ଏସ୍ ଚିଲିକା ସୈନିକ ତିଆରି କାରଖାନା, କେମିତି ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୁଅନ୍ତି ଆମର ସିନ୍ଧୁବୀର ଦେଖିବା। ବଡ଼ି ଭୋରରୁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଯାଏ ଏହି ଯବାନମାନଙ୍କ ଶାରୀରିକ କସରତ। ଲକ୍ଷ୍ୟ ଏକ ସନ୍ତୁଳିତ ଶରୀର ଓ ମନ। ଦେଶର ସୁରକ୍ଷାରେ ଅହରହ ନଜର ରଖିଥିବା ସେନା କେତେ ଶୃଙ୍ଖଳିତ, ସେମାନଙ୍କ ଜୀବନ ଚର୍ଯ୍ୟାକୁ ଦେଖିଲେ ଡହ ଡହ ଜଣାପଡ଼େ। ଆଇଏନ୍ଏସ୍ ଚିଲିକାରେ ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ ନେଉଛନ୍ତି ସିନ୍ଧୁବୀର। ବଡ଼ି ଭୋରରୁ ଘଣ୍ଟା ଘଣ୍ଟା ଧରି କସରତ କରନ୍ତି କେବଳ ନିଜକୁ ଫିଟ୍ ରଖିବା ପାଇଁ। ଆଇଏନ୍ଏସ୍ ଚିଲିକାର ସ୍ୱୀକୃତିପ୍ରାପ୍ତ ଟ୍ରେନରଙ୍କ ତତ୍ତ୍ୱାବଧାନରେ ପରେଡ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ହୋଇଥାଏ ଏହି ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଡ୍ରିଲ୍। ନୂଆ
ଆଗୁଆ ଭାରତ ଏବଂ ଆତ୍ମନିର୍ଭର ଭାରତର ସଶକ୍ତ ସେନା। ମାତୃଭୂମିର ସୁରକ୍ଷା ପାଇଁ ପଣ କରିଥିବା ଆମ ଅଗ୍ନିବୀର ଏଠି ପ୍ରତି ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଦେଉଛନ୍ତି ଅଗ୍ନି ପରୀକ୍ଷା। ଦେଶର ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରାନ୍ତରରୁ ଆସିଥିବା ଏହି ଅଗ୍ନିବୀର ନେଉଛନ୍ତି ଶତ୍ରୁ ବିନାଶର ମନ୍ତ୍ର। ମହିଳା ହେଲେ ବି ଆମେ କମ୍ ନୁହୁଁ, ଦେଶର ସୁରକ୍ଷାରେ ନିଜକୁ ନିୟୋଜିତ କରିପାରିବୁ। 16 ସପ୍ତାହର କଠୋର ଟ୍ରେନିଂ ନେଉଛନ୍ତି ମହିଳା ଅଗ୍ନିବୀର କେବଳ ଦେଶର ସୁରକ୍ଷା ପାଇଁ। ଏମାନଙ୍କୁ ଦେଖିଲେ ମହିଳା ସଶକ୍ତିକରଣ କେବଳ ସ୍ଲୋଗାନ ନୁହେଁ, ବାସ୍ତବତା ବୋଲି ଯେ କେହି ବି ଅନୁଭବ କରିପାରିବ। ଆଇଏନ୍ଏସ୍ ଚିଲିକାର ଏହି ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ ସ୍ଥଳରେ ଦେଶ ସେବା ପାଇଁ ନିଜକୁ ଗଢ଼ୁଛନ୍ତି ଉଭୟ ପୁରୁଷ ଏବଂ ମହିଳା ଅଗ୍ନିବୀର। पहले तीन बैच में भी हमने महिला अग्निवीर को इंडक्ट किया था, सो एज सच इंडियन नेवी में पहली बार ही ये महिला का रोल यूनिफॉर्म में बिलो द ऑफिसर रैंक कर रहे हैं। वाइल इन द ऑफिसर रैंक 1992 से ही चल रहा था, अभी बिलो ऑफिसर रैंक में हमने ये अभी शुरू किया है इन द सेलर एंट्री इन द फर्स्ट बैच ऑनवर्ड्स। चिल्का का जो ट्रेनिंग करिकुलम है ऑलमोस्ट 70% इज आउटडोर बेस्ड। जैसे कि आप देख रहे हैं ये लोग यहाँ पे हैंडबॉल खेल रहे हैं, तो दिस इज आल्सो पार्ट ऑफ द ट्रेनिंग। सो ओवरऑल 70% ऑफ द सिलेबस इज आउटडोर ट्रेनिंग एंड दे डू इट टुगेदर। सैनिक हवा एते सहज नुहे, कठिन ट्रेनिंग नेबाकु पड़े, रणनीति सिखिबाकु पड़े। सचोट सैनिक टीए हेबारो दुर्बारो निशा, देश को सुरक्षित रखिबारो प्रचंड शपथ। आउ सेइथि पाइं त शारीरिक और मानसिक भावे निजकु प्रस्तुत रखिबारो एक कठिन अभ्यास। ଉଭୟ ପକ୍ଷରେ ନୌସୈନିକ ପ୍ରସ୍ତୁତ, ଜବରଦସ୍ତ ଟ୍ରେନିଂ, ଆକୁ କହନ୍ତି ଟକ୍ ଅପ୍ ୱାର୍। ଉଭୟ ପକ୍ଷ ବଳ କଷାକଷି ହେବେ, ରଣନୀତି ଶିଖିବେ କେବଳ ଶତ୍ରୁପକ୍ଷର ବଳ ଭାଙ୍ଗିବା ପାଇଁ, ଟକ୍ ଅପ୍ ୱାର୍। କାତ ପାଣି ଭିତରେ ଅହରହମାନ ରହିଥାନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଯଦି ସମୁଦ୍ର ଭିତରେ ଜାହାଜ ଭିତରେ କୌଣସି ଅଘଟଣ ଘଟିଯାଏ ଘଟଣା ଘଟିଯାଏ କେମିତି ମ୍ୟାନେଜ୍ କରନ୍ତି, ସେ ସମସ୍ୟାକୁ ତୁରନ୍ତ କେମିତି ସମାଧାନ କରନ୍ତି ଆମ ସିନ୍ଧୁବୀର, ଏ ସମ୍ପର୍କରେ ଆଲୋଚନା କରିବା। ସାର୍, ଅଗର ସମୁଦ୍ର କେ ଅନ୍ଦର କୁଛ ବି ଘଟଣା ହୋ ଜାତା ହେ ସିପ୍ କେ ଅନ୍ଦର तो कैसे मैनेज किया जाता है? एक्चुअली यही है, ये जो जगह है NBCD हार्ट, राइट। NBCD मतलब है न्यूक्लियर बायोलॉजिकल केमिकल डिफेंस एंड डैमेज कंट्रोल इंक्लूडिंग फायर फाइटिंग। खतरों मतलब, से खिला जाता है। यस, हाँ। मतलब
अभी शिप में आपको अगर कोई न्यूक्लियर अटैक हो गया, बायोलॉजिकल अटैक हो गया, केमिकल अटैक हो गया, और अगर शिप में कुछ डैमेज हो गया, नहीं तो फायर हो गया, तो उसको कैसे डिफेंस करना है, कैसे टैकल करना है, उसका ट्रेनिंग हम इधर राइट अग्निवीर को दिया जाता है। इन लोग अग्निवीर है? यस। हाँ यस, पूरा रेडी है ये लोग। यस, ये अग्निवीर है, इंक्लूडिंग कोस्ट गार्ड का नाविक्स भी है। अच्छा, नाविक्स भी है। तो कौन कौन सा ट्रेनिंग इन लोग को दिया जाता है? इधर हम मेनली फोकस होता है कि फायर फाइटिंग एंड डैमेज कंट्रोल। राइट, अगर हमारा मेन एम है टू फाइट, टू मूव, टू फ्लोट। अगर आपको कुछ कहीं जाके फाइट करना है तो आपको जहाज मूव करना चाहिए, मूव करने के लिए उसको फ्लोट करना चाहिए। राइट, उसका आपका स्टेबिलिटी मेंटेन करने के लिए अगर कुछ डैमेज हो गया, फायर हो गया, तो हमको खुद को उसको आग बुझाना है, डैमेज को कंट्रोल करना है, उसका बेसिक ट्रेनिंग हम इधर सिखा जाता है। तो सर, कैसे डैमेज कंट्रोल किया जाता है और यहाँ क्या क्या ट्रेनिंग दिया जाता है, थोड़ा डेमो दिखा के थोड़ा बोलिए। हर शिप में कुछ डैमेज कंट्रोल और फायर फाइटिंग इक्विपमेंट्स अवेलेबल रहते हैं, रेडी अवेलेबल रहते हैं। तो अगर इनकेस अगर कुछ डैमेज हो गया, फायर फाइटिंग हो गया, तो क्या फर्स्ट ऑफ ऑल जो उसको बोलते हैं फर्स्ट एड फायर फाइटिंग, राइट, जो भी जो पहले देखेगा उनका जो ड्यूटी होता है वो जाके इन्फॉर्म करेगा और दे विल अटैक दी फायर। यही उनका फर्स्ट जो फॉर्म स्टार्ट टू कंट्रोल द डैमेज। राइट, ये एग्जीक्यूशन का नाम क्या है? द डिस्टेंस शुड बी 1.5 मीटर्स अवे फ्रॉम द लाइव इलेक्ट्रिकल फायर। Firefighters, are you ready? Yes, sir! Firefighters, stand by! Fight the fire! Fire, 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 fire! Naushanare samil heba kuthiba jaban ko pai au bodo eko challenge samudra garbhare bibhinna prakar ahwan ro samna kariba bipajjanak paristhiti ro kemiti mukabila karibe आउ तार विभिन्न कौशल शिखा को पड़े आई निजक फिट आंड फाइन रखा जरूरी। विभिन्न जाति संप्रदाय और संज्ञाधारी सैनिक हवापी भर्ती होइथांती, किंतु थरे सैनिक होइगले एमानंकर एकमात्र परिचय भारतीय सेना, एकमात्र लक्ष्य देशर सुरक्षा, एकमात्र प्रेम देश प्रेम। तन मन धन रे एमाने देश पाई समर्पित, सेइति पाई तो लेखा जाइछि हर काम देश के नाम। ए हेउछि आम समुद्र योद्धा रणक्षेत्र, एक श्रृंखलित जीवनचर्या सहित कठिन प्रशिक्षण भितरे भारतीय नौसेनार एक नाविक एवं अफिसर बेस एकाग्रतार सहित भविष्यतर सिंधु बीरंकु प्रस्तुत करिथांती। ठीक है, विंटर बोर्ड सिर्फ उसके अंदर खड़ा रहेगा। यस सर। अतल जल समुद्र अजणा भय को एमानकर खातिर नहीं, पानी भितरे मीन परी चलचंचल आउ पानी उपरे अवेद दुर्ग, किछि हरेबार गम नहीं, केवल जीतिबार दम। एकमात्र लक्ष्य देशर सुरक्षा, एकमात्र परिचय कर्मवीर सिंधुवीर। आईएनएस चिलिकार ए अग्निवीर एबे समुद्र भितरे जलवा देखेबे, आमे भी सामिल हो। कर्तव्य, सम्मान एवं साहस, एहि तीन मूलमंत्र को पाथेय करी आगकु बढ़ंती देशर जवान। लक्ष्य देश सेवा पई निजकु एक पेशादार और सशक्त नाविकटिए बनाइबा। कीप वे टुगेदर, लो अप, लो अप, लो अप, लो अप। କେମିତି ମନେ କଲେ ଯେ ଆପଣ ଅଗ୍ନିବୀର ହେବେ, ଆପଣ ସିନ୍ଧୁବୀର ହେବେ? ସାର୍, ପିଲାଦିନୁ ଇଚ୍ଛା ଥିଲା ଫୌଜିକି ଆସିବା ପାଇଁ,
एवं स्कीम आम चेज हो अग्निवीर स्कीम हो गला तो सर समस्त की चान्स मिलनी अग्निवीर हाँपाई आज निज देश किसी करू आ सौभाग्य जिनस किसी ना एवं ये अच्छे घर लोक समस्ते खुशी वाह षोह सप्ताह ट्रेनिंग सरी जाए पासिंग आउट परेड हे के गर्व लगुच जीवे आश मतृकार सेवा करेंगे जिते सर आम भाव जो अग्निवीर अच्छे जो पासिंग आउट हम सर छाती कुंडे मुंडे हो बहुत खुशी कथा जे एत दिन पर स्वप्न साकार हो जाए पेरेन्ट्स भी आस पासिंग आउट दिन से सर बहुत खुशी लगुच सर जमी मुझी जे साधारण जीवनचर्या ठार् आपण मानक जीवनशैली पूरा अलग केठिन सर कठिन तो किसी नहीं बस फौजी में टाइम सब जिन हबार अच्छी आमर जिते जो जिन जो जहाँ फिक्स किसी भी हो जाओ तूफान आंधी साइक्लोन किसी भी हो जाओ हम मान हम आपर्यंत समस्ते अच्छा आमको भी समस्त साथ रही पड़ो आ सब मेन इंपोर्टेंट फौजी हूँ टीम वर्क जो तुम टीम अच्छे आम भी ठिया नो वार्ड ना नो सर फौजी पाई नो किसी ना सीनियर किसी दिने भी सीनियर होता किसी से अर्डर पास करे हम जे एत पा भितर साधारण लोकर भय थाए किंतु मुझे देखुची सिंधुपुरी खातिर ना ये अजणा भय को भी खातिर ना सर प्रथम दिने दिन भय था जिते आम गोटे थर पा भितर गलु पलटिल आम देख लुमर किसी हबार ना आम अग्निवीर आम ये लड़ियापी आसू आम एम बुड़जुन चिल्कार आम तो समुद्र भी जाए सर पहरिकी से बचिक बाहर की आस मुझे कहती पापर निआ लगेबार ताकत रखी आम अग्निवीर सत सतरे सर अग्निवीर पाखे जी ताकत अच्छे आ पाखे ना कारण से निज फोर इयर्स आजर बेस्ट दौंस केमती आम देश किसी कर नारी सशक्तिकरण यह केवल स्लोगान नुहे बास्तवता समुद्र मझीरे ए महिला अग्निवीर को देखिले जेके भी कहिबो नारी केबे अवहेला नुहे नारी सशक्त जैसे बोलते हैं कि आप एक महिला हो के भी यस सर फौज में आना यस सर ये क्या मतलब पहले से ही सोच के रखा था कि नहीं मैं फौज में जाऊंगा सर डिफेंस में ही काम करूंगा ये मेरा ड्रीम था जो मेरे फैमिली ने सपोर्ट किया सबसे ज्यादा मेरे फादर ने ही मुझे सपोर्ट किया और मुझे और ट्वेल्थ होने के बाद ही मुझे एकेडमी डाल दिया डिफेंस एकेडमी डिफेंस की तैयारी करने के लिए नेवी क्यों नेवी सर नेवी तीनों फोर्स में काम करती है जैसे एयर में भी लैंड में भी और पानी में भी तो तीनों फोर्स एक ही नेवी में मिल जाएगी जो चैलेंज है कैसे लगता है पानी में ज्यादा एडवेंचर्स है और लॉन्ग ट्रैवल डर नहीं लगता डर नहीं नो सर नो सर डरते डिफेंस में नहीं आते डरते तो फौज में नहीं आते एथुर आपण अनुमान करंतु एमानक भीतर केते साहस केते दम अभी जिंदगी कैसा लग रहा है फौज में अभी एक स्टैंडर्ड है लेवल है डिसिप्लिन का भी लेवल है और सिविल लाइफ से ये लाइफ प्राउड फील करते हैं मैं महिला होने के नाते भी मैं फौज में हूं और मेरा देश के लिए काम कर रहा हूं और मैं महिला होने के कारण मैं अपनी और जो महिला है उनका लीडरशिप करूंगी अरे वाह मैं उनका एक उदाहरण बनना चाहती हूँ एग्जाम्पल बनना चाहती हूँ ताकि और महिलाएं डिफेंस के क्षेत्र में आगे बढ़ें घंटा घंटा धरी समुद्र अतल जल रे ये अग्निवीर को सहित आम भी सामिल होइथिलु बस मनरे भय नहीं मनरे अवशोष नहीं एकमात्र लक्ष्य गोटे धर्म देशर सुरक्षा समुद्रर पानी चिरी एमाने आगे जाउछंती सते जमिति एमानकर जीवार देखिले शत्रु भितरे छनका पसि सबसे पहले हम अपना प्रिपरेशन करते हैं किसी भी हालत समुद्र भितरे नौसेनार जहाज चलाचल समय रे यदि शत्रु पक्ष सहित कौनसी युद्ध परिस्थिति सृष्टि हुए तेबे नौसेनारे एही जवान केमिति करिबे तार मुकाबिला से नै सीमैनशिप ट्रेनिंग अत्यंत गुरुत्वपूर्ण भूमिका ग्रहण करिथाय समुद्र भितरु
जहाज आसी जितेबले कोनसी बंदर बा जेठीरे बर्तिंग करे बा तापरे अंडरवे हुए केमिति सुरक्षा व्यवस्था ग्रहण करा जाए जो ट्रेनिंग दिया जाए ताकु सीमेनशिप कहा जाए कौन सीमेनशिप ए संपर्क रे जानिबा। विजय साहब जय हिंद। जय हिंद साहब। सीमेनशिप क्या होता है सर? सीमेनशिप वो होता है जब हम रोप का कोई भी काम करते हैं उसको सीमेनशिप बोलते हैं, जैसे रोप हैंडलिंग हो गया, ठीक है, और जो जहाँ भी जो रोप का काम होता है कोई भी रोप वर्क हो उसको सीमेनशिप के अंडर आता है, सीमेनशिप बोलते हैं। सिक्योर बर्थिंग करने के लिए और अंडरवे करने के लिए दोनों के लिए काम होता है। सीमेनशिप का यूज बर्थिंग में भी होता है और अनबर्थिंग में भी उसका इस्तेमाल होता है। और जब भी हम सीमेनशिप इवोल्यूशंस करते हैं तो उसमें सीमेनशिप काम आती है, जैसे फ्यूलिंग हो गया, जैसे आपका जैक्सटे हो गया, हैवी जैक्सटे हो गया, लाइट जैक्सटे हो गया, इसके बीडीएल हो गया, टोइंग हो गया। तो क्या क्या ट्रेनिंग दिया जाता है इन लोग को? इनको बताया जाता है कि जहाज में जितना भी फिटिंग्स हैं, राइट, जो जो गियर्स यूज होते हैं सीमेनशिप में, अलग अलग एवोल्यूशंस होते हैं, जैसे स्टंट फ्यूलिंग हो गया, अबीम फ्यूलिंग हो गया, उनमें क्या क्या गियर्स इस्तेमाल होते हैं, उनका विवरण, उनका डिस्क्रिप्शन, साइज, सब कुछ, क्या क्या चीज़ चाहिए, सेफ्टी प्रिकॉशन के लिए क्या चाहिए, सब कुछ उनको सिखाया जाता है, बताया जाता है। कितना इंपॉर्टेंस होता है? मैं ये कहूँगा कि वार के टाइम बिना सीमेनशिप हम वार नहीं लड़ सकते। अगर जहाज में फ्यूल ख़त्म हो गया तो सीमेनशिप करना ही पड़ेगा, ठीक है, आपको एट सी टैंकर से तेल लेना ही पड़ेगा फाइट करने के लिए, आप फॉल बैक नहीं हो सकते। इसलिए सी के अंदर रिफ्यूलिंग होगा। सी के अंदर दो जहाज टैंकर के अलोंग साइड जहाज जाएगा जिस जहाज को तेल चाहिए, ठीक है, दोनों जहाज चलते चलते तेल लेंगे, टैंकर तेल देगा और दूसरा जहाज जिसको तेल की ज़रूरत है वो तेल लेगा। टैंकर को हम डिलीवरी शिप बोलते हैं मोस्टली, और जो हमारा जिसको तेल की ज़रूरत है जहाज को लेने की उसको हम रिसीविंग शिप बोलते हैं, ठीक है। और एक होता है, सेम जहाज के दो नाम होते हैं, सप्लाइंग शिप और कस्टमर शिप। टैंकर शिप हमारा जो है वो सप्लाइंग शिप का काम करता है और जो फ्यूल को रिसीव करता है वो कस्टमर शिप होता है। तो वहाँ भी सीमेनशिप का जरूरी है? हर जगह सीमेनशिप का ज़रूरत पड़ता है, हर एक जगह। यदि आपको एम्युनिशन उठा के जट्टी से उठा के आपको जहाज में रखना है तो उसमें भी सीमेनशिप का यूज होता है। सत्यमेव जयते। INS चिलिका भितरे आम जातीयतार प्रतीक अशोक स्तंभ, प्रतिटि भारतीयंक आन बान शान। देखिले लगुची सते जमिति गोटे विज्ञान मेला, किंतु सेमिति किछि नुहे। ये होउची नौ सैनिक मानक पाई प्रोजेक्ट लैब, एटी से माने तंगर बेसिक जिनसटा को देखि तांती। भारतीय नौसेना रे काम करथुबा अनेक जहाज सबमरीन ए सबरो मॉडल एटी थाई। किसका मॉडल है ये एयरक्राफ्ट? फ्लोटिंग एयरक्राफ्ट फील्ड है जिस पे हमारे जो शिप्स के ऊपर जितने भी एयरक्राफ्ट होते हैं नेवल के और वेरियस काइंड ऑफ द और होते हैं ना हेलीकॉप्टर्स, वो इस पे लैंड करते हैं। शायद ये विक्रमादित्य का मॉडल है क्या? यस यस, ये विक्रमादित्य का एक मॉडल है, शिप्स नहीं है लेकिन एक मॉडल है। इससे हम क्या करते हैं कि हम जो हमें क्लासेस में सिखाया जाता है कि ये इसकी लेंथ ब्रेथ और इसका वेट, इसकी जो कैपेसिटी है, इसकी स्पीड है, वो हमको बताई जाती है। लेकिन हम प्रोजेक्ट लैब में देखते हैं कि प्रोजेक्ट मतलब एक तरह से प्रोजेक्टेड वे में कि कैसा दिखता है, कैसे इसका लेंथ है, मतलब हम इसको फील कर सकते हैं अपनी विजुअलाइजेशन से, ताकि हम देख सकते हैं कि जब हम शिप अटैचमेंट पर जाएंगे तो हम देख सकते हैं कि वहाँ पर क्या क्या चीज़ पहले से हम जान गए हैं, वहाँ पर क्या क्या चीज़ कहाँ कहाँ पर होगी, कैसे इसको वर्क करते हैं, जैसे कि यहाँ पर इसका टर्बाइन मूव कर रहा है, वो अदर चीज़ काम कर रही है, तो हम देखेंगे कि वहाँ पर जाके हमें बहुत ज़्यादा बेटरमेंट फील होगा कि हमें कोई हार्डशिप नहीं होगी। तो ये सब देख के आपको क्या पता चलता है, क्या महसूस करते हैं जब प्रोजेक्ट लैब में दिखते हैं? हम सबसे पहले ये महसूस करते हैं, हम सबसे पहले कॉन्फिडेंट है, हमारे इंडियन नेवी बहुत ज़्यादा सुपर फास्ट है, डेवलप्ड है, एक्सपीरियंसड है और अदर नेशन के साथ में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट कर चुकी है और नए नए एयरक्राफ्ट फील्ड्स और सबमरीन्स प्रोबिटोज बना रही है और हम इससे क्या करते हैं, हम सिक्योरिटी फील करते हैं। देखो तो ये हूँ प्रोजेक्ट लैब, ये लैब भीतर जहाँ इंडियन नेवीर भारतीय नौसेनार अनेक गुड़े
बड़ बड़ जो सबमेराइन रही एयरक्राफ्ट होल्डर रही तार सब मॉडल रही पिला देखती जानती चिन्हती एवं जहाँ को फोटो देखी था से माने एड़ी तार मॉडल देखी था कारण आगामी दिन रे यही नौसैनिक मैंने ये सब मॉडल रे वास्तवता रूप ना ना ये से माने काम करिवे ना तो ये प्रोजेक्ट लैब तंको बहुत हेल्पफुल हुए ट्रेनिंग पाई। अभी स्ट्रिपिंग असेंबलिंग करेंगे। आपको लाइव वेपन फायर करने से पहले इधर ट्रेनिंग दिया जाएगा, इसको बोलते हैं इन्फेंट्री वेपन ट्रेनिंग सिमुलेटर। इन योर ओन टाइम कमांड्स फायरिंग। आम सिंधु वीरंक प्रथम लक्ष्य शांति, किंतु परिस्थिति बाध्य कले शस्त्र उठेबापे कुंठाबोध करते ना, तेणु प्रतिदिन अस्त्र शस्त्र को नहीं कठोर ट्रेनिंग होता है। विश्वर सर जय हिंद। जय हिंद। कैसे सर? ये वेपन्स ट्रेनिंग क्या क्या दिया जाता है हम लोग को? जैसे बाहर में हमने देखा कि वेपन्स असेंबली करना, असेंबलिंग करना, उसको खोलना, इधर फिर इलेक्ट्रिक गन फायरिंग करना, क्या क्या ट्रेनिंग दिया जाता है? जैसे हमारे पास ट्रेनिंग्स आते हैं, सबसे पहले उनको कुछ नहीं पता होता है वेपन्स के बारे में। राइट। जैसे ये लोग इधर आए, हमारे पास जो बाहर इनको हम स्ट्रिपिंग असेंबलिंग करवाया था, जो खोलना जोड़ना, उनको बोलते हैं ड्रिल वेपन्स, उसको हम ट्रेनिंग पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। उनको पहले उनको खोलना जोड़ना और इनका डर निकालना, उनको फेमिलियर कर लेते हैं वेपन्स के साथ फेमिलियर कर लेते हैं, ताकि ये लोग एक बार खोलना जोड़ना इनको आ जाता है, उनकी पार्ट्स वगैरह सिखाया जाता है, हैंडलिंग बताया जाता है। ये जैसे ये खत्म हो जाएगा, उसको लाइव फायरिंग कराने से पहले इस हम इधर इनको ट्रेनिंग सिमुलेटर फायरिंग कराते हैं। पहले बताइए ये गन को क्या बोला जाता है? इनको बोलते हैं सिस्टम है ए IWTS। IWTS मतलब इन्फेंट्री वेपन ट्रेनिंग सिमुलेटर। इनके साथ इनको हम पहले सिमुलेटर फायरिंग कराते हैं, उसके बाद इनको हम इंस्ट्रक्शंस देके और अच्छा सा ट्रेनिंग देके इनको हम लाइव फायरिंग के लिए लेके जाते हैं। फाइटर बनाने के लिए, स्पिरिट बढ़ाने के लिए मोरल ट्रेनिंग क्या होता है? इनको हम इधर आने के बाद इनको कपड़ा पहनने से लेके यूनिफॉर्म से लेके गन कैसे चलाना है, कब चलाना है, ये जो ट्रेनिंग का जो जवान की जो ट्रेनिंग है वो एक दिन की नहीं होती है, ये हम कंटिन्यूस ट्रेनिंग होती है। हम सीखते सीखते सर्विस में जैसे आगे बढ़ते रहेंगे, ये ट्रेनिंग कंटिन्यूस होता ही रहता है, ताकि हम अपना एक्सपीरियंस से, जो हमारा गलतियों से जो जो होता है, हम सीखते सीखते आगे बढ़ते हैं। नौसेनार अन्यतम गुरुत्वपूर्ण ट्रेनिंग होउछि संतरण। एइठि माने पहरा सिखंती आउ समुद्र भितरे चलवा सहित कारनामा देखंती। INS चिलिका नौसेना तैयारी कारखाना, एठी ट्रेनिंग माने ट्रेनिंग, डिसिप्लिन माने डिसिप्लिन, ता पुणी प्रॉपर टाइम, प्रॉपर प्लेस, प्रॉपर ड्रेस रे। हेले समुद्र रे पहरिबा आगरु से मानु केमिति संतरण रो ट्रेनिंग दिया जाए, ए संपर्क रे आलोचना करिबा। स्विमिंग का ट्रेनिंग कब दिया जाता है, और समुद्र को लेने से पहले ट्रेनिंग दिया जाता है या कब दिया जाता है? ओके साहब, जब ये रॉ रिक्रूट अग्निवीर आते हैं, तो जब आते हैं तो ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेट से आते हैं, एंड जब वो सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड भी सबका अलग अलग होता है। बिल्कुल। तो सेंट्रलाइज जब हम की क्लासेस देते हैं प्रॉपर पैटर्नाइज वे से, जिसके अंदर हम क्लासिफिकेशन करते हैं शुरू में, बेसिकली हमें बताना पड़ता है कि यस कि आपको मूवमेंट्स के मसल्स के मूवमेंट क्या इन्वॉल्व होते हैं, कौन कौन सी इन्वॉल्व होंगी, और जिसके कारण आप वो एक्शन करेंगे, देन यू विल गो इनसाइड द वाटर एंड पुल योर बॉडी एंड लर्न द स्विमिंग। क्लासिफिकेशन करने के बाद में फिर हमारे इंस्ट्रक्टर्स हैं वो फुली इन्वॉल्व होते हैं, और हमारे कमांड अधिकारी महोदय के आदेश रहते हैं कि हम नेवी को रॉ रिक्रूट को जो हमारा एम है उसको यहाँ से जाते जाते वो स्विमिंग सेटिस्फैक्ट्री लेवल से
पहुंच जाए और नेवी के आगे काम आए। सेलिंग के लिए स्विमिंग कितना हेल्पफुल होता है? बेसिकली स्विमिंग सर्वाइवल के लिए भी हमारे को चाहिए होता है, right. और बीइंग ए नौसैनिक और नाविक, तो हमें अगर स्विमिंग अच्छे से आती है तो इट विल गिव द कॉन्फिडेंस। कितना दिन का ट्रेनिंग होता है वीक में, कितना आवर का होता है? तो हम 1 आवर हम क्लास हमारी अलोकेट करते हैं, देन 1 आवर हम देते हैं मैन एंड वीमेन बोथ को यहाँ पे ट्रेनिंग। देन उसमें हम यहाँ पे हमारे इंस्ट्रक्टर्स मेल भी हैं फीमेल भी हैं, वो फोकस करते हैं और इट्स डिपेंड अपॉन द लर्नर्स। अगर हमने बात की थी पहले सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड की, जो थोड़ा बहुत पहले सीख के आए हैं तो वो जल्दी सीख जाते हैं, और कुछ है तो जिनको बिल्कुल देखा नहीं है, तो विल पुट एक्स्ट्रा एफर्ट्स एंड टू मेक देम एफिशिएंट। थैंक यू सिंह साहब, जय हिंद। जय हिंद सर। एठिकार जे मुख्य अछंती एनपी प्रदीप कोमोडर एनपी प्रदीप विशिष्ट सेवा मेडल अधिकारी। सर पहले तो ये INS चिलिका, एक जब कॉमन मैन यहाँ आता है तो उनके अंदर में जो ट्रांसफॉर्मेशन आता है, okay. ये कौन सा परिस्थिति में उनको ट्रेनिंग दिया जाता है, सो दे पैट्रियट होके वो निकलते हैं? हमारे यहाँ पर इंडिया के सारे स्टेट से रिप्रेजेंटेटिव्स आते हैं, एंड द कैंडिडेट्स आफ्टर दे आर इंडक्टेड आफ्टर कैरिंग आउट देयर मेडिकल एंड अदर थिंग्स, देन आवर मेन जॉब इज टू मेक श्योर दैट फ्रॉम ए सिविलियन चाइल्ड ही गेट्स कन्वर्टेड इनटू अ प्राउड नेवल सेलर। और उस प्रोसीजर में उस परिवर्तन, जैसे वो सिविलियन से आया और कैसे वो फौजी तक बनता है, उसमें हम उसको एक डिसिप्लिन इन्फ्यूज करते हैं। नेवी में एंड आर्म फोर्सेस में इट इज़ ऑल अबाउट टीम वर्क, तो कैसे हम टीम के साथ आगे बढ़ सकते हैं, एक और एक, अदरवाइज ओनली टू, बट जब एक और एक साथ में आ जाते हैं तो 11 का काम कर सकते हैं। महिला अग्निवीर भी आते हैं, yes. पुरुष अग्निवीर भी आते हैं, डिफरेंट सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड से उन लोग आते हैं, yes. तो ये जेंडर न्यूट्रलाइज कैसे किया जाता है? वी आर नॉट कीपिंग एनी सेग्रीगेशन बिटवीन द मेल एंड फीमेल एज फार एज द ट्रेनिंग एक्टिविटीज कंसर्न। देर इज नो लोअरिंग ऑफ स्टैंडर्ड्स फॉर द वुमेन, दे आर एबल टू अचीव द सेम स्टैंडर्ड्स वॉट एवर द मैन आर रिक्वायर्ड टू अचीव। एंड आई एम वेरी प्राउड टू से दैट द लास्ट 4 बैचेस my experience has been that the women are much more focused and if not better they are any case equal. ki duty courage honor duty honor aur courage ye teen values hamare official life mein hi nahi balki personal life mein bhi hame ye lana bahut zaruri hai na sadharan jaise naukri hota agar hum civil sector ki baat kare right sir to usme hamari company sir bodhad hai hum subah 9 se 5 mein kya karte hain लेकिन हम लोग नौसेना में वो 5 बजे से 9 बजे तक भी क्या करता है उसमें भी हमें उसमें दिलचस्पी है और हम मेक श्योर करना चाहते हैं कि जो ये वैल्यूज़ हैं ड्यूटी ऑनर और करेज उसको वो अपने पर्सनल लाइफ में भी लेके आए और ऑफिशियल लाइफ में तो उसका बहुत बड़ा रोल है। और जगह जगह में भी लिखा हुआ है रिमेंबर नेवर फॉरगेट। जिन लोगों ने भी यहाँ पे भारतीय नौसेना में बड़े उत्कृष्ट कार्य किए हैं जिसमें वीरता का प्रतीक है, तो उन लोगों को जो पुरस्कार मिला है, किसी को वीर चक्र किसी को शौर्य चक्र जो मिला है, उसका साइटेशन वहाँ पे लिखा हुआ है ताकि जब अग्निवीर उसके सामने आगे पीछे जब जाएगा उसको पढ़ेगा वो भी मोटिवेट होगा कि मैं भी एक बार अभी नौसेना में ज्वाइन करके ऐसी उपलब्धि प्राप्त। सर इंडियन नाभाल तो एशिया का सबसे ओल्डेस्ट नाभाल है ये, अभी मॉडर्नाइजेशन के लिए जो मॉडर्न वॉरफेयर के लिए वो सब का ट्रेनिंग कैसा चल रहा है यहाँ पे? हम लोग वी आर ओनली गिविंग ए वेरी वेरी बेसिक ट्रेनिंग, राइट। तो इस ट्रेनिंग के बाद वो जो है यहाँ से पास आउट होने के बाद एक उनको भारतीय नौसेना के जहाजों में तैनात किया जाता है 15 दिन के लिए, right. ताकि वो थोड़ा सा उनको एक्सपीरियंस आ जाए कि ये जहाज होता क्या है। उसके इमिजिएटली बाद उनको प्रोफेशनल ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाता है। अलग अलग जगह भारतीय नौसेना के ट्रेनिंग एस्टेब्लिशमेंट है जहाँ पे उनको टेक्निकल फील्ड वॉर फाइटिंग फील्ड अलग अलग जगह पे हमारे बेसिस हैं जहाँ पे इनकी ट्रेनिंग की जाती है ताकि वो उसके बाद भारतीय नौसेना के शिप्स और सबमरीन्स में तैनात हो सकते हैं। सर हमने बहुत सारे यहाँ ट्रेनिंग अग्निवीर को मिले लेकिन उनके अंदर जो दम है ना वो पानी में आग लगाने वाला, एब्सोल्युटली, ये दम कैसे उनके इंड्यूस किया जाता है? तो इसके बारे में बताना चाहूँगा कि हमारे यहाँ पे जो ऑफिसर इंस्ट्रक्टर्स और सेलर इंस्ट्रक्टर्स हैं उनका जो सिलेक्शन है बहुत ही
बहुत ही डीप सिलेक्शन होता है उन लोगों का और ओनली पीपल विद इंस्ट्रक्टर पोटेंशियल आर पोस्टेड हियर बिकॉज दीज आर द पीपल हुम दे आर सीइंग यू नो द फर्स्ट एंट्री इनटू द नेवी सो दीज इंस्ट्रक्टर्स आर हाईली मोटिवेटेड एंड दे आर एबल टू इंस्टिल दैट फीलिंग ऑफ पैट्रियटिज्म अमंगस्ट ऑल द अग्निवीर सर इंडिपेंडेंट डे है ओके तो उनके लिए मैसेज किया है आपका फॉर द पब्लिक यस INS Chilka has been in existence for such a long time and I am very thankful to the people of Odisha for having supported our ventures in Chilka and this is the only training establishment of the Indian Navy from where the sailors of the Indian Navy pass out and big contribution from the state of Odisha for that. Also my message to all the young people out there, if you have it in you, please come and join us at Chilka. And become the Agniveer and do the nation and your family proud. Thank you, sir. Jai Hind, sir. Thank you, Jai Hind. वर्तमान मु जोठी अछि ये होउछि लाइब्रेरी INS Chilka रा लाइब्रेरी हीरोज ऑफ 1971 यस सर ए बॉयटा काहे कि बाछिले जते बेले मु इंडियन नेवी को स्वप्न देखुतली तो से पुरता पूर्वरु मुँ यूट्यूब रे बहुत गुड़े स्टोरी देखुली रिलेटेड टू डिफेन्स तो से समय मु देखिली कि 1971 रो वार गोटे मु सीरीज देखुली तो जो मु लाइब्रेरी आसली कि ए बुकटा मुझे पाईगली अचानक तो कोइंसिडेंसली मु सीरीज भी देखुली बुक मध्ये पाईगली तो मु बहीटा को चूज कली सर पढ़ा चूज कली यस सर एथरो कोन इंस्पिरेशन मिले सर ए सब बुक आमको ये मोटिवेट करुछि जे जो भी सर्कमस्टेंसेस आसु केते भी टफनेस आसु आमको आगो बढ़िया अच्छी कॉरेज मिल सेल्फ कॉन्फिडेंस से सब आम प्रेरित कर आज आम सहित अच्छा जी एठिकार एजुकेशन ऑफिसर अंशु यादव मैम ये सब बुक पढ़ने के लिए बच्चों को कैसे प्रोत्साहित करते हैं जैसे कि हमारे ट्रेनीज ऑलरेडी भारतीय नौसेना में शामिल हो चुके हैं ये 16 हफ्तों के बाद एक प्रॉपर नौसैनिक बनके यहाँ से पास आउट हो जाएंगे तो दे आर ऑलरेडी वेरी हाईली मोटिवेटेड एंड एनर्जेटिक सो कुछ हमारे एजुकेशन ऑफिसर्स जो इनकी ट्रेनिंग लेते हैं जो इंस्ट्रक्टर्स होते हैं वो भी हाईली मोटिवेटेड होते हैं और जो एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन होता है वो उस क्लास में आप देखेंगे कि एकदम लाइवली उदाहरण देखेंगे आप उस चीज़ का कि कैसे एनर्जी ट्रांसफॉर्म हो रहा है एक इंस्ट्रक्टर से ट्रेनीज के बीच में जो लोग जो हैं अलग अलग प्रांत से आते हैं अलग अलग सिलेबस पढ़ के आते हैं तो पहले तो उनका हमें जो एकेडमिक करिकुलम है वो भी एक उनको सुधारना है उसके साथ साथ जो फौज में वो करने वाले हैं नेवी में उसके बारे में भी उनको नॉलेज देना बहुत ज़रूरी है तो इसलिए हमारे पास जो लाइब्रेरी है उसमें बहुत बढ़िया किताबें अवेलेबल हैं और ये हम अग्निवीरों को उपलब्ध कराते हैं हमें जुटी अच्छु एटी एका थर के 500 ट्रेनिंग जो ट्रेनी पिला अच्छा अग्निवीर से लंच कर समस्त खाइबार चॉइस भी अलग केमी तैयारी हुए खाद्य हर स्टेट को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे मेनू बनाया जाता है वीकली मेनू बनता है अच्छा पौष्टिकता का भी उसमें ध्यान रखा जाता है क्योंकि ये पसीना बहुत निकाल रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंगली जो है कि इनको भोजन उसी हिसाब से दिया जाता है आज मान लीजिए बिहार का डिश बना है कल अच्छा। क्या है कि साउथ इंडियन है परसों पंजाब का डिश बनता है पूरा देश का खाना यहाँ मिलता है या। अरे वाह तो सुबह कितना बजे उनका ब्रेकफास्ट होता है लंच कितना बजे होता है डिनर कब खत्म होता है 6:30 ब्रेकफास्ट होता है 6:30 को 1:30 इनका लंच होता है 6:30 इनका जो है डिनर शुरू होता है या जब देश के सैनिक के लिए खाना बनाते हैं कितना प्राउड लगता है उसमें तो जो कोई डाउट ही नहीं है अच्छा। उसमें तो जोश रहता है तभी तो ऐसे खाना मिल पाता है इनको शायद जोश और टाइमली इनको टाइम से एक मिनट लेट नहीं हो सकता आखिरे स्वप्न नहीं साधारण युवक टी INS Chilka को आसे सैनिक हवापाई ठीक एभली आरंभ हो जाए श्रृंखलित ट्रेनिंग ठीक एपरि किछि दिनर कठोर ट्रेनिंग परे साधारण युवक बनी जाए नौ सेनार बस मजबूत स्तंभ एवं ता परे परे देखंतु ये होउचंती नौ सेनार अभेद्य दुर्ग आउ शेषरे आमर सिंधुबीर
9 अगस्त 2024 आईएनएस चिलिकार एही परेड ग्राउंड रे अनुष्ठित होइथिला चतुर्थ ब्याच अग्निवीर को पासिंग आउट परेड। 214 महिला अग्निवीर को समेत 1399 अग्निवीर भाग नेथिले एही चिताकर्षक परेड रे। आउ एही पासिंग आउट परेड रो समीक्षा करथिले भारतीय नौसेना रो मुख्य एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी। सामरिक शक्ति रे सारा विश्व रे चतुर्थ स्थान अधिकार करथिबा भारतीय सेना बाहिनी रे जोगदेबे एही जवान। एकाग्रतार सहित 16 सप्ताहर कठिन प्रशिक्षण परे एमानंको मनोबल एबे खूब उच्च रे। मातृभूमिर सेवा पाई भारतीय सेना रे शामिल हेबाकु पूरा प्रस्तुत एही जवान। आउ एउठु आरंभ हेब आम सिंधु वीरंको नुआ यात्रा। समुद्रर गभीरता जेते हेउना काहिकि आम सिंधु वीरंको परवाय नाही। देश रक्षा मंत्ररे एमाने अभिमंत्रित संकल्प एमानंकर एकमात्र अस्त्र। एकता और अखंडता रक्षा करिबा एमानंक मूल लक्ष्य। तेणु एमानंक दम रे तो आमे कही था ओ वक्त गया ओ दौर गया जब दो को मौका नारा था। ओ लोग गए इस धरती से जिनका मकसद बंटवारा था। हम एक है हिंदुस्तानी, हम एक है हिंदुस्तानी, हम एक है सारे जहां। सेवा और समर्पण पाई आम सिंधु वीरंकु सत सत प्रणाम। जय हिंद, जय भारत।